नॉर्दर्न कनाडा के यूकान आइस पैचेस में आर्कियोलॉजिस्ट को कुछ एंशियंट फॉसिल मिले जिन्हें 6000 ईयर ओल्ड बताया जा रहा है। इसके साथ ही कुछ जाइंट एनिमल के रिमेन भी वहाँ मिले जो 100, 1000 या 10,000 ईयर्स एगो के आसपास हैं। यहाँ मिल रहे इन आइस के परमाफ्रॉस्ट में कुछ ऐसे राज छुपे हैं जो केवल साइंटिस्ट को ही नहीं, आम लोगों को भी स्केरी बना दे रहे हैं। नॉर्दर्न कनाडा की कुछ पॉपुलेशन ने यह दावा किया है कि उन्होंने ऐसे बड़े बड़े पैरों के निशान देखे हैं जिन्हें देखकर वाकई में शुक्र मनाते हैं कि ऐसे स्पीसीज आज जिंदा नहीं हैं।